भाई कभी कभी हम मोबाइल रिपेयरिंग वालों के पास में ऐसे कस्टमर आ जाते हैं जिनका बात सुन के ना रिपेयरिंग लाइन छोड़ने का मन करता है। जैसे आज हमारे पास में एक कस्टमर आए पूरा खुला हुआ फोन लेकर, ठीक है, सारे पार्ट्स अलग, और कहने लगे हमारा ये फोन पानी में गिर गया था, हमारे लड़के ने अच्छे से साफ करके सही कर दिया और उसने बोला है एक टाका लगेगा यहाँ से यहाँ तक और ये फोन ऑन हो जाएगा। तो मैंने फोन लिया और सबसे पहले मेरा उसका बैक पैनल पे नजर गया, जो फिंगरप्रिंट का पत्ता होता है ना वो टूटा हुआ था। तो मैंने उसको साइड में रखा, फिर मैंने मदरबोर्ड को देखा। भाई उसमें से छोटे छोटे कंपोनेंट काफी सारे मिसिंग थे और काफी सारे ट्रैक भी उखड़े पड़े थे, बट रिपेयरिंग होने के कंडीशन में था। तो मैंने कस्टमर को बोला थोड़ा चेक करके बताता हूँ। तो कस्टमर कहने लगा हमारे लड़के ने बोला है बस एक टाका मार दो यहाँ से यहाँ तक और ये फोन ऑन हो जाएगा। तो भाई मेरा माथा चकरा गया और मैंने कस्टमर को बोला चाचा ये लो अपना फोन और ये मेरा कुर्सी है, यहाँ पे बैठो और अपने लड़के को बुलाओ और एक टाका लगवा लो। तो कस्टमर कहने लगा ये कैसी बात कर रहे हो आप? मैंने बोला आप कैसी बात कर रहे हो ये बताओ, मतलब कोई सेंस नहीं है। तो भाई कमेंट में बता दो एक बार ऐसे कस्टमर को क्या कहना चाहिए, एंड और ऐसे इंटरेस्टिंग रील्स के लिए अपने भाई को फॉलो कर लो।